दोस्तों, आज उन लोगों के लिए बुरा दिन है जो गाड़ियां चुराते हैं, क्योंकि उनकी गाड़ियां को हथौड़े से मारकर तालाब में धकेला जाएगा। अब आप बताइए, इनमें से कौन सी गाड़ी बचकर निकलेगी? हमें तो लगता है यही गाड़ी बच सकती है, लेकिन दोस्तों, इसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। अरे वाह, ये तो हथौड़े खाने से बच गया।